क्या आप सच्ची में हज या उम्रे का बुलावा चाहते हैं? तो एक बहुत सिंपल सी चीज आज से ही शुरू कर दें। देखिए, याद रखें, इस मुकद्दस सफर के लिए सिर्फ पैसा नहीं बल्कि हमारी सच्ची नीयत और अल्लाह का बुलावा सबसे ज्यादा जरूरी होता है। अगर आप भी दिल से ख्वाहिश रखते हैं कि आप हज या उम्रे पे जाएं, तो ये दुआ जरूर मांगे अल्लाह से। दुआ जानने से पहले इस वीडियो को एटलीस्ट 5 या 6 लोगों के साथ जरूर शेयर करें जिन्हें आप हज या उम्रे पर जाते हुए देखना चाहते हैं। और हाँ, इसे अपने वालिदैन के साथ जरूर शेयर करें या बताएं ताकि वो भी इस खूबसूरत दुआ में शामिल हो सके। दुआ ये है, आप अल्लाह ताला से इस तरह दुआ कर सकते हैं, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी हज्जा बैतिकल हवामी व उम्रा फी सबीलिक, जिसका बहुत प्यारा सा तर्जुमा है, ए अल्लाह मुझे अपने पाक घर के हज और अपनी राह में उम्रा अदा करने की सआदत नसीब फरमा। कमेंट्स में आमीन जरूर लिखें, क्या पता इस वक्त किसकी आमीन कबूल हो जाए। बहुत प्यारी सी दुआ, आप इसे हर नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं और दुआ में भी मांग सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम।